काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए तुलसी के पत्ते। यहाँ पर मैंने 7 तुलसी के पत्ते लिए हैं, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 12 से 15 काली मिर्च, 3 लौंग, दालचीनी, बड़ी इलायची और गुड़। काली मिर्च, लौंग, बड़ी दालचीनी और बड़ी इलायची, इन सब का पाउडर मैंने पहले से ही बनाकर रखा है। इस पाउडर का मैं 1/4 टेबलस्पून यूज करूंगी। रखा है। पैन को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। इसमें मैं पानी डाल रही हूँ। यहाँ पर मैंने 3 ग्लास पानी लिया है। जब तक पानी हमारा गर्म हो रहा है तब तक मैं अदरक और तुलसी के पत्ते को कूट लेती हूँ। पानी हमारा गर्म हो गया है। इसमें अब हम कूटी हुई अदरक और तुलसी पत्ते को मिला देंगे। इसके बाद काली मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची और दालचीनी, जिसका पाउडर मैंने पहले ही बना के रखा था, वो डाल दिया। अब हमें इस काढ़े को अच्छे से खौलने देना है जब तक कि इसकी क्वांटिटी आधी ना हो जाए। ये देखिए काढ़ा हमारा खौल रहा है। इसे हमें थोड़ी देर और खौलाना है। ये देखिए काढ़ा हमारा अच्छे से खौल गया है और इसकी क्वांटिटी भी लगभग आधी हो गई है। अब मैं डाल दूंगी इसमें गुड़। गुड़ डाल के हमें काढ़े को सिर्फ 1 मिनट तक खौलाना है, जब तक कि गुड़ पिघल ना जाए। और ये देखिए हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो गया है। इस काढ़े का सेवन अगर हम सुबह खाली पेट करते हैं तो यह हमारे लिए ज्यादा फायदेमंद रहेगा। बच्चे को हमें इसे आधी क्वांटिटी में देना है और बच्चा अगर 8 साल से कम उम्र का है तो इसकी क्वांटिटी हमें 1/4 रखनी है।